आज हम लोग चलते हैं न्यू दिल्ली, इंडिया के कैपिटल पर। ओ नो, यहाँ तो ब्रिज टूटा हुआ है, तो हमें पहले ब्रिज बनाना होगा। तो जल्दी से लेके आओ जेसीबी। जेसीबी से हम करेंगे खुदाई, और खुदाई से हम जो नीचे सैंड है उसकी मदद से बनाएंगे एक न्यू ब्रिज यानी पुल। अब जरूरत है हमें रोड रोलर की। रोड रोलर से हम करेंगे इस सरफेस को फ्लैट, जिससे कि हमारे ट्रक्स एंड व्हीकल्स हैं वो इस ब्रिज पे अच्छी तरह पार हो सकें, इधर से उधर जा सकें। बच्चों, तो आपने देखा किस तरीके से हमने ब्रिज बनाया और अपने सारे व्हीकल्स को
एक जगह से दूसरी जगह पार किया। हमें आशा है आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो जल्दी से, और अपने सारे दोस्तों को जल्दी से शेयर कर दो, मम्मी पापा सबको दिखाओ। बाय बाय, जय हिंद।